Sajid Mullah is here. Sajid Mullah is back. Hey guys, welcome back to the channel. Hope you guys are doing absolutely fine. तो अभी मैं कर रहा हूँ तैयारी जाने की अलियूम गोट फार्म। जैसे कल का ब्लॉग आप लोगों ने देखा कि मैंने दोपहर में ही ब्लॉग ख़त्म कर दिया, और दोपहर में ब्लॉग ख़त्म करने के बाद मैं एडिटिंग करने बैठ गया। एडिटिंग कौन सी करने बैठा मैं? सुल्तान का वीडियो शूट हो गया है, एडिटिंग भी कंप्लीट हो गई है। जल्दी से जल्दी आपको सुल्तान का वीडियो भी मिल जाने वाला है। तो अभी मैं करता हूँ मेरी अलियूम पे जाने की तैयारी। जो जो लेके जाना है वो सारी चीज़ें तो तैयार हो गई, अब गाड़ी में लेके कैसे जाना है उसकी तैयारी करते हैं। अभी अम्मी भी आ गए, इसमें और थोड़ा सामान डालना वो भी डालेंगे। मैं जाता हूँ, फ्रेश होता हूँ और आपको मिलता हूँ मोटो ब्लॉग पे। हे गाइस, वेलकम टू द मोटो ब्लॉग। अभी बज रहे हैं 9:45 और हमारी शुरुआत हो गई है अलियूम गोट फार्म जाने की। तो मैं निकल रहा हूँ और इंशाल्लाह पहुँच जाऊँगा 11:30-12 बजे तक। आओ अम्मी, अल्लाह हाफिज़। औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग निकल पड़े हैं और टाइम हो रहा है 10, सवेरे के 10 बज रहे हैं। 9:45 10 बज रहे हैं। शायद हम लोग पहुंच जाएंगे 11:30 या 12 बजे तक। तो अभी मैं पहले सिटी से बाहर निकलता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ। फाइनली सिटी से बाहर आ गए हम लोग और अभी थोड़ा रुक के आगे जाके पेट्रोल भरते। पेट्रोल तो है इसमें, लास्ट टाइम मैंने फुल कराया था, मगर और ज़्यादा रहेगा उसमें तो क्या दिक्कत है। यहाँ पर रुके हैं, तब तक मैं अपनी सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देता हूँ। तो पेट्रोल भर लिए, अभी निकलते हैं आगे के लिए। बीच में क्या दिखा सकता हूँ वो देखूँगा, क्योंकि मुझे जल्दी पहुँचना है फार्म पे। और बस आप लोग नज़ारे के मज़े लीजिए। यहाँ पे थोड़ा संभालना पड़ेगा। तो ऐसे रास्ते में ना ज़्यादातर एक्सीडेंट होते हैं, स्पीड में आएंगे और यहाँ पे स्केट। तो यहाँ पे ऐसे रास्तों पे थोड़ा सा संभल के ही चलाओ, क्योंकि ये अपना रोज़ का रास्ता नहीं है। यहाँ पे कभी भी कुछ भी आ सकता है जिसके बारे में हमें पता नहीं है। तो राइड सेफली, ड्राइव सेफली। लास्ट 2 राइड के बाद से कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा बिल्ड हो गया, बट कॉन्फिडेंस को ओवर कॉन्फिडेंस में बदलने नहीं देंगे हम, इंशाअल्लाह। वाह, तो ट्विस्टिस तो देखो और ये नज़ारे तो देखो। मैं पीछे वाला कैमरा भी चालू कर दूँगा। तो अपना GoPro जो हो गया था वो हो गया था हैंग। इसके लिए मुझे रुकना पड़ा और उसकी बैटरी निकालनी पड़ी। तो अभी नाउ वी आर गुड टू गो। अभी निकलते हैं। ये सारी चीज़ें होती है, अगर सोचो मेरा ध्यान ही नहीं होता तो मैं इतना सारा रिकॉर्ड करता हूँ, आता ही नहीं। चलो देखो, आप लोग नज़ारे देखो, मज़े लो। फिर से GoPro ने वही प्रॉब्लम दिया, तो मैंने रुक के बैटरी बदल दिया। यहाँ पे मेरा 5 मिनट वेस्ट हो गया। कहीं पे टाइम बचता है तो कहीं पे वेस्ट हो जाता है। चलो शुरू करते हैं। एक चीज़ याद रखना, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। इसमें कोई चीज़ होगी इसलिए ये हुआ। ये लोनावला में तो बहुत ट्रैफिक है यार। अरे बाप रे, इतना टाइम बचाया और ये सब ऐसा फिर फंसना पड़ता है। जैसे ही रुके ना ऐसा गर्म होना शुरू हो गया। चलो कम से कम देखो, ये ऐसे होशियार। अभी क्या बोलने का इनको, अभी कैमरे के पीछे वो, अभी अपने को तो छोड़ो किसी और के भी दूर दूर से ही गाड़ी चलाएगा। ये वजह है क्या? ये गाड़ी बंद पड़ गई है बीच में। टोयोटा की गाड़ी बंद पड़ गई।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। टोयोटा की गाड़ी, कोई ये लोग ने कुछ ना कुछ तो गड़बड़ की होगी, नहीं तो टोयोटा की गाड़ी कभी ब्रेक डाउन नहीं हो सकती। टोयोटा, क्योंकि टोयोटा है। जैसे टाइगर है ना, वैसे टोयोटा है। और ये देखो स्ट्रीट 750 हार्ले डेविडसन की। इमरोज भाई खुश हो रहेंगे देख के अभी हार्ले की गाड़ी। क्या खुशबू आ रही यार, मस्त। अच्छा ये इधर से आ रही बड़े पाव की। हाँ मैं वही बोला। ये आ गए नज़ारे। यहाँ पे ट्रैफिक जैम नहीं है। लास्ट टाइम जो वाटरफॉल का सीन देखा था ना आपने, वो यहाँ से देखा था राइट साइड में। और इस बार मैं रुकने नहीं वाला हूँ, यहाँ पे खड़े रह जाता हूँ मगर वहाँ नहीं जाता हूँ। तो देखो पूरा फॉग ही फॉग दिख रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त। मैं यहाँ नहीं रुकूँगा, फिर कभी आऊँगा। पिछले वाले ब्लॉग में मैंने दिखाया था, आप लोग पिछला वाला ब्लॉग नहीं देखे तो जाके देखो। और अभी ये आ गया, वाह। स्लो ले लेता हूँ मैं, आप लोग देखिए, स्लो मोशन में दिखा दूँगा मैं आप लोगों को। पूरा फॉग ही फॉग है यार, इतना टाइम तो नहीं है। वो थम्सअप वाला पहाड़ तो दिख ही नहीं रहा है, देखो नहीं थम्सअप वाला पहाड़ दिख ही नहीं रहा है। मैंने दिखा दिया आप लोगों को, अभी नहीं दिख रहा है। ये पब्लिक देखो, पब्लिक पीछे का हिस्सा देखो। कहीं पे भी खाने के लिए या पीने के लिए नहीं रुकने वाला हूँ। उसकी भी एक वजह है, वो भी डाइट से रिलेटेड है, क्योंकि जो खाना है खाओ बस एक बार। तो अलियम पे जाके खाएंगे मस्त। देखो लोग साइकिल पे भी आते हैं। अम्मी देखो, लोग साइकिल पे आते हैं, साइकिल पे देखो, वो भी मस्त शूट कर रहा है। बकरों का सीज़न जब तक है तब तक हम लोग दिखाएंगे बकरे। और ये देखो हरियाली हरियाली, वाह। मेरा फेवरेट पॉइंट आ गया, जो मुझे सबसे बेहतर लगता है। ये देखो, हाँ देखो यहाँ पे हरा हरा दिख रहा है। जब पहले फर्स्ट ब्लॉग में देखोगे ना, जब मैं मुंबई आया था, तो जब ये ब्राउन लगता था, मगर अभी देखो पूरा हरा हो गया। वाह माशाल्लाह, कितना अच्छा लग रहा है। मैं रास्ते पे देखता हूँ। नजर हटी दुर्घटना घटी। वाह भाई वाह, माशाल्लाह। रात में ये घाट कुछ अलग ही हो जाता है और मज़ा भी आती है। The power by this thing for touch the road. Tell them. वो अभी क्या हुआ, मैं रास्ता ही भटक गया। मैं सीधा आ गया, कम से कम 5-7 किलोमीटर आ गया। मैं बोला यार ये मैं कहाँ जा रहा हूँ। तो अभी मेरे को एक कट मिला जहाँ से मैं हाईवे पे से उतर गया नीचे, और अभी मैं यहाँ पे आ गया, और अभी यहाँ से वो तरफ जाता हूँ। तो फाइनली हम लोग पहुँच गए यहाँ तक। मेन जो सिग्नल है पनवेल का, वहाँ पे अभी यहाँ से 10 मिनट लगेगा हार्डली पहुँचने के लिए वहाँ पे। तो वहाँ पे पहुँचता और फ्री मिलता हूँ आप लोगों को। तो ये हम लोग आ गए अभी शाम पे। ड्रेनेज का काम चल रहा है यहाँ पे। इसका मतलब जो ये पानी जमा था ना, वो आगे से नहीं चलेगा। पिछले टाइम के मुकाबले इतना पानी नहीं है, क्योंकि बारिश कम है। आते टाइम 1-2 जगह लगी बस बारिश, बाकी जगह लगी ही नहीं।
तो ये आ गए हम अलीयूम। लाइट गई है लगता है, जनरेटर चालू है। तो फाइनली मैं आ गया अलीयूम पे। बीच में ना रास्ता में भटक गया, इसके लिए लेट हो गया। तो जहाँ पे मेरे को 11:30-12 बजे पहुँचना था, वहाँ पे मैं पहुँचा यहाँ पे 12:30 बजे। और आते ही मैंने बोला आज चाय पीने की है। तो चाय पीने के लिए देखो कहाँ आ गए, बकरियों का दूध निकालने। ताज़े ताज़े दूध की चाय। ये सब बकरियां हमारी ही, हाँ, नहीं तो तुमको लगेगा कि किसी की पलाई वाली बकरियों का दूध निकाल रहे। ये बकरियां हमारी ही है। अभी जैसी बनाते हो ना हमेशा, हाँ, वैसी ही बनाना, एकदम कड़क। एक तो मैं चाय पीता नहीं हूँ, जो लोग मेरे को पहले से फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा कि मैं चाय पीता नहीं हूँ, मैं पीता हूँ ब्लैक कॉफ़ी। मगर आज सब चलने वाला है, और ख़ास करके अलीयूम की चाय नहीं पिए तो क्या पिए। मैं तो आ गया, मंसूर भाई अभी तक आए नहीं। देखो मैं पूना से यहाँ पे आया मगर मंसूर भाई अभी तक नहीं आए। तो चाय वाय तो पी लिए, अभी थोड़ा देख लेते नज़ारा कैसा है। मस्त जानवर वानवर सब आराम कर रहे हैं। अभी जो काम करने आया वो काम देखते हैं ना, कौन से जानवर शूट करना। मंसूर भाई अभी तक आए नहीं, मंसूर भाई को और आधा घंटा लगेगा। एक सब्सक्राइबर है, उसका कोई बकरा है, बकरा दिखा देते हैं इसी में। चलो, वो कमेंट में बार बार बोल रहा था कि मेरा बकरा दिखाओ, मेरा बकरा दिखाओ, तो उसका बकरा भी बता देंगे अभी अपन। वो टैग नंबर है 117। तो रजत को मैंने बोला कि वो बकरे को लेके आओ। रजत जा रहा है अभी वो बकरा लाने। वो बकरा आता है तो इसी में दिखा देता हूँ। मेरा जो सब्सक्राइबर है वो बहुत रिक्वेस्ट किया मेरे को, तो यही व्लॉग में डाल देता हूँ, देख लो बकरा। जिनका बकरा है वो, उनका नाम है इरशाद, और जो बोल रहा है वो कोई और है। वो कौन बोल रहा है मैं बताता हूँ। वीडियो में जो कमेंट कर रहे हैं वो है अजहर खान। देखो भाई, ये आपका बकरा, आपने जो रिक्वेस्ट की थी वो हमने पूरी कर दी। ये देख लो, चलाओ, चला के लेके जाओ। एकदम फिट एंड फाइन माशाल्लाह। ये चला गया। मंसूर भाई तो आ गए माशाल्लाह, मगर लुक हु इज हियर। अस्सलाम वालेकुम। साजिद मुल्ला इज हियर। साजिद मुल्ला इज बैक इन द गेम। और साजिद मुल्ला के भी हम लोग 2 बकरे शूट कर रहे हैं अभी। और वो 2 बकरों का नाम क्या है साजिद भाई? बाबा और नवाब। माशाल्लाह, एकदम गरम। यहाँ पे अब तक के कितने 5 बकरे रिकॉर्ड हो गए? नहीं, 9 बकरे तो रिकॉर्ड कर दिया मैंने। और अभी खाना खा रहे हैं तो कि दिन भर कुछ मत खाओ, एक ही मील खाओ, जो जो खाना है वो सब कुछ। तो अभी मैं खा रहा हूँ ये सब माशाल्लाह। साजिद भाई बैठे और मंसूर भाई सर्व कर रहे हैं माशाल्लाह। तो अभी खाता हूँ और मिलता हूँ माशाल्लाह। साजिद भाई को प्लेट नहीं मिली तो हमने एक बड़ी प्लेट में माशाल्लाह साजिद भाई खा रहे। साजिद भाई सब्सक्राइबर लोग को खिलाओ तो सही। लो भाई, बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह। टाइम हो रहा है 4:55 और मेरा काम हो गया है सारा का सारा यहाँ पे। और मैं यहाँ से कोशिश करूँगा जल्द से जल्द निकलने की। खाना तो खा लिए, क्या खाए? दाल खिचड़ी, स्टार्टर्स, चिकन चिल्ली। क्या बात है। पानी भी पिए। क्या पिए? पानी भी पिए। साजिद भाई और मैंने बहुत बात की है माशाल्लाह। हमारी पुरानी बकरेबाजी है एकदम माशाल्लाह। हमारे साजिद भाई अभी जाने तो खैर, क्या है, हम हमारी तारीफ हमारे मुंह से क्या करें। क्या बात है साजिद भाई, सही है ना? सही बात है। इतिहास के पन्नों में जब बकरेबाजी लिखी जाएगी ना, तो तुम्हारा नाम इंशाल्लाह ज़रूर आएगा उसमें। इंशाल्लाह। मैं निकलता हूँ ना जब मिलता हूँ इंशाल्लाह आपसे। जल्दी से जल्दी निकलता हूँ, फटाफट घर पे पहुँच जाएंगे। और बहुत काम है। सुल्तान की वीडियो आने वाली है बहुत जल्द इंशाल्लाह। इस वीडियो के बाद, जो आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के बाद आएगी इंशाल्लाह। और ये हुजी मुझे दे रहा है और मैं नहीं पी रहा हूँ। क्यों? क्योंकि सोडा है इसमें, और सोडा क्या करता है? मसल खाता है सोडा। तो इसके लिए सोडा मत पीना कभी। ईद बाद बाप बेटे डाइटिंग पे है इंशाल्लाह। देखते रहोगे, तुमको दिखाता हूँ इनको। 3 महीने के बाद भी दिखाऊंगा तो ऐसे ही दिखेंगे तुम्हारे को। इंशाल्लाह बोल रहे। देखो आज वाला वीडियो देखे, मैंने सबको मेरी डाइट का खाना खिलाया।
देखा ना हाँ। सबको किसने भी प्रॉब्लम किया है नहीं किस चलो अल्लाह अल्लाह आपका सफ़र आसान करे इंशाल्लाह। आमीन। यस आओ पुनः आओ। तो वक्त आ गया है अलियूम गोट फार्म से जाने का। अल्लाह हाफिज़ हाँ फिर इंशाल्लाह। 4 दिन के बाद अभी हम निकल रहे हैं अलियूम गोट फार्म से। साजिद भाई बाय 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 अस्सलाम वालेकुम। मेरे शैतान जी बिस्मिल्लाह सखर लना आज़ा कुन्ना रब्बुल मुकरमीन वला यगफिर ज़ुनूबा इल्ला अंता। थोड़ा मुस्कुराना। सोचे थे 5:30 बजे निकलने का, मगर 6:15 हो रहा है। तो इंशाल्लाह जल्द से जल्द पहुंचने की कोशिश करते हैं हम लोग। ये हाईवे पे भी टच हो गए। यही बेस्ट पार्ट है अलियूम का कि आप लोग बाहर निकलो और आपको हाईवे मिल जाए। तो ये घाट स्टार्ट हो गया अभी, डेंजरस घाट। बराबर 1 घंटे में पहुंच गए अपन यहाँ पे लोनावला में। थम्स का पहाड़ भी थोड़ा विजिबल है। देखो दिखता क्या इधर से, ऐसा दिखाता देखो। वाटरफॉल भी दिख रहा देखता देखो। थोड़ा शाम का टाइम है इसके लिए इतना क्लियर नहीं आ रहा। तो यहाँ से हो गया अपना। अभी यहाँ से निकलते अपन और रिकॉर्डिंग भी बंद कर देता। अभी घर पे मिलते डायरेक्ट आपसे। पूना से बस 50 किलोमीटर दूर हूँ और ये तूफ़ानी बारिश हो गई है शुरू। बट आई कैन मैनेज टू सी। इंशाल्लाह पहुँच जाएंगे जल्द से जल्द घर पे। दुआ करो आप। 6:15 को हम लोग वहाँ से निकले थे और 8:30 को हम लोग यहाँ पहुँच गए। मतलब 2 hours 15 minutes लगे हमको तलोजा से घर आने के लिए। वालेकुम अस्सलाम। तो सुल्तान पी रहा है दूध, पठान खा रहा है अपना पत्ती और मैं आ गया घर अलियूम गोट फार्म से। मतलब 2 hours 15 minutes में नॉन स्टॉप में आ गया अपने घर पे, ताकि ये वीडियो को यहीं पे मैं ख़त्म करता हूँ, ताकि मैं अपना वीडियो एडिट करूँ और आपको कल तक दे दूँ। टिल देन स्टे सेफ, पीस, आस्ता ला विस्ता। और कल आएगी सुल्तान की वीडियो।